हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे एनसीईआरटी की ये डायग्राम जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये जो है सीलोम्स की डायग्राम है। सीलोम जो होता है वो बॉडी वॉल और गट वॉल के बीच की जो कैविटी होती है उसे हम सीलोम बोलते हैं। जिसमें सीलोम प्रेजेंट होता है उसे हम सीलोमेट बोलते हैं, और जिसमें ये पाउच लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जिसे हम सीडोसीलोम बोलते हैं, इसे हम सीडोसिलोमेट बोलते हैं। और जिनमें सीलोम जो है एब्सेंट होता है हम उसे एसिलोमेट बोलते हैं। और सीलोमेट के जो एग्जाम्पल होते हैं वो होते हैं एनालिड, मोलस्का, आर्थ्रोपोड, इकाइनोडेर्मेटा, हेमिकॉर्डेटा एंड कॉर्डेटा। और सीडोसिलोम का जो एग्जाम्पल है वो होता है एस्कल हेलमिंथेस, और ई सिलोमेट का एग्जाम्पल जो है वो होता है प्लेटीहेलमिंथेस। तो हम इसके एग्जाम्पल और ये डायग्राम याद रखेंगे।